अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज रूफ टॉप गोट फार्मिंग के अंदर मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ कि मैं अपनी बकरियों के लिए कतावा किस तरह तैयार करता हूँ। तो वैसे तो ये काफ़ी बेसिक सा अमल है कि कोई ऐसी ख़ास बात नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है इसमें, लेकिन फिर भी नए जो शुरू करने वाले हैं उनको इस चीज़ का इतना सही आइडिया नहीं होता। मैंने खुद अपने वालिद साहब से जो है इसका तरीका पूछा कि क्या होता है, कि आया बिल्कुल खुश्क तूड़ी के अंदर मिला के देते हैं या क्या करते हैं। तो आप बिल्कुल खुश्क तूड़ी के अंदर भी दाने वगैरह और चोकर को ऊपर डाल के दे सकते हैं, लेकिन उसमें मसला ये होता है कि एक तो वो उड़ती बहुत है, दूसरा जानवर अंदर से चुन चुन के दाने खा लेता है, तूड़ी अक्सर ज़ाया रहती है। तो जो जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ उसमें यह है कि इसको थोड़ा सा तूड़ी को, अभी देखें गंदम की तूड़ी है, ये मैंने डाल दी है इसमें, जितनी भी मैं इनको डालता हूँ उस लिहाज से। तो इसको जो है अब मैं क्या करूँगा कि थोड़ा सा पानी ऊपर डालूँगा इसके, जिससे ये थोड़ी गीली हो जाएगी। और गीली होने से क्या होगा कि इसमें जो मैं चोकर डालूँगा और जो आप अभी देखेंगे मैं इसमें दाने वगैरह डालूँगा, वो इसके साथ चिपके रहेंगे। तो जानवर जो है उनके चक्कर में तूड़ी भी खा लेगा और उसका पेट भी कुछ भरेगा। तो क्योंकि दाने तो आपको पता ही है कि ज़्यादा डालने ही नहीं चाहिए, पेट ख़राब करते हैं। तो इसलिए अब ये देखें मैं फटाफट से इसको एक दफ़ा गीला कर लूँगा सबको, तो फिर आगे से आपको दिखाता हूँ। जी, तो ये तूड़ी को मैंने पानी लगा के गीला कर लिया है। अब इसके अंदर मैं चोकर ऊपर डाल रहा हूँ और इसको साथ में मिक्स भी करते रहना आपने। तो कोशिश करनी है कि जो हर जगह तकरीबन बराबर जो है चोकर डाल जाए। उससे ये होगा कि तूड़ी का जायका अच्छा रहेगा और जानवर जो हैं वो काफ़ी शौक़ से इसको खा लेंगे। तो इसको इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। मैं काफ़ी कम मिक़दार भी दाने की या तूड़ी की इनको इसकी चोकर की दे रहा हूँ, क्योंकि मुझे अभी थोड़ा अर्सा हुआ है ये बकरियां लाए हुए। तो ये अब दाना जो है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि सिर्फ दो चीज़ें हैं इसके अंदर, कि एक इसके अंदर जिसको कहते हैं चने के जो छिलके होते हैं, काले चने के छिलके, वो, और थोड़ा बहुत उसका चने का दाढ़ा, और बाकी मकई जो है वो दाढ़ा की भी, मतलब आटा नहीं है मकई का, ये बस टुकड़े उसके दानों के हैं। तो ये जो है इसमें मिक्स करके तो इन्हें मैं डाल दूँ। इस तरह ये मिक्स करती है। जो छोटी मेरी पट है उसके लिए मैं एक लदा छोटी कनाली के अंदर थोड़ी मिकदार में डाल देता हूँ, और उसको जो चोकर और दाने हैं वो थोड़े मैं एक्स्ट्रा डाल देता हूँ, क्योंकि वो फिर शौक़ से खाती है, नहीं तो वो इतना शौक़ से खाते नहीं। तो इसी तरह थोड़े से हम दाने इसको भी डाल देंगे मज़ीद, और थोड़ी सी तूड़ी भी। तो बस ये इस तरह रेडी हो गया। अब ये मैं उनको डालूँगा। ये देखें जो मैंने छोटी पाट के लिए अलग किए हैं उनको मैंने एक्स्ट्रा डाल दिए थे, ये अब हम उसके आगे रख देंगे। तो वो मेरा इंतज़ार भी कर रही है, देखें बोल रही हैं बार बार। तो इस टाइम मैं उनको डालता हूँ तकरीबन डेली। चले अब मैं उनको डालता हूँ। जी, ये देखें ये छोटी पाट
उसको पता है कि मेरे लिए खाना आ रहा है, तो ये उसके आगे मैंने चूड़ी रख दी। और देखें ये काफ़ी शौक से खा रही है। ये मेरी बकरी, ये भी इस टाइम बेचैन है, उसके आगे भी ये तूड़ी रख दी है और ये भी बड़े शौक से इसको खा लेगी कुछ ही देर। बस यही आपको दिखाना था कि ये एक आसान सा तरीक़ाकार है इसको बनाने का। तो उम्मीद करता हूँ कि किसी भाई ने कुछ सीखा ही होगा इससे, जिस तरह मैंने ये किसी से सीखा। तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। और आप लोग ज़रूर अपनी राय से आगाह करते रहें नीचे कमेंट्स में कि आप लोग किस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं। तो चलें अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।